ये शाम मस्तानी मदहोश किए जाए। अरे यार, मैं तो गलत आ गया। ಸರ್ ಹಿಂಗೆ ಹೋಗ್ಬೋದಾ? ಆ್ಯಕ್ಚುಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬೇಕಿತ್ತು ಕೆಳಗಡೆ. ಆ ಕಡೆನಾ? ಹಾಂ, ಇಲ್ಲಿ. ಓ, ಅಲ್ಲಿಂದ ರೈಟು. सरी सरी, थैंक यू सर। तो हम लोग गलत आ गए थे यार। अभी ट्रैफिक पुलिस से पूछा तो इन्होंने बताया कि यहाँ से पहले इधर राइट जाना पड़ेगा। एक्चुअली मुझे नीचे जाना चाहिए था, बट यहाँ पे लिखा हुआ था इथर में कि कीप लेफ्ट टू कंटिन्यू ऑन NH सर्विस रोड यहाँ पे। सो आई केप्ट लेफ्ट। लेट्स सी। अरे यार, फाइनली यू टर्न मिला मुझे। पीछे हर जगह यू टर्न की जहाँ जहाँ जगह थी हर जगह यू टर्न बंद करके रखा हुआ है। एनीवेज,
थोड़ा बहुत डिले हुआ, ऑल बिकॉज ऑफ मैप्स। तो बट पता नहीं कौन सा एरिया है ये बैंगलोर का, बट दिस इज ऑल्सो ब्यूटीफुल एक्सेप्ट दिस गाय। यार ऐसा मत किया करो यार, खुले में सुसु नहीं करने का। इतना बड़ा सिटी है, आप लोग जाइए कहीं पब्लिक एस्टैब्लिशमेंट में, कहीं पे भी जाइए, सुसु करिए, ओपन में सुसु मत कीजिए यार। ओके थैंकफुली आई हैव, ओ यार एक और रेड लाइट, अपने को जाना है राइट। अरे इनोवा दीदी थोड़ी सी जगह दे दो। ये देख, ये सब रॉन्ग साइड से जा रहे हैं। कोई बात नहीं, आगे पुलिस अंकल हैं, इनका तो पक्का चालान कटेगा। ओके लेट मी जस्ट चेक। हाँ व्यू तो ठीक है यार, इट्स गुड। अब रेड लाइट पे खड़े खड़े क्या दिखाऊं आपको, थोड़ी देर पॉज कर दिया जाए। यार ये तो शायद हम लोग एयरपोर्ट रोड पे आ गए नहीं, लुक्स लाइक एयरपोर्ट रोड। यस इट इज, दिस इज एयरपोर्ट रोड।